महाराज ये तेरा चिमटा इतना कमाल का है। नुक्कन लगा कि बाबा तेरा चिमटा कमाल करता है। हे गोरखनाथ महाराज ये मालो माल करता है। ऊपर हाथ कर लियो जिसने आज ये चिमटा टिकवाना है। गठड़ी भर भर के ले जाओगी मेरे पीछे की गठड़ी भर भर के ले जाओगी। के देखा है ले जी ना और क्या कहना है बाबा जी तेरा चिमटा क्या कहना है बाबा जी तेरा हाँ चमटा भाषा भाषा का फर्क हो है? अपने जो कैथलिकन चले जाओ की मात्रा को लावा है। हाँ भाई सनार की दुकान पर लगाई खड़ी थी नो बोल महेंद्रगढ़ साइड चले जाओ। हाँ बाजो खाका बाजरी से काम रे बहुत बड़ो कैमरा खाका बाजो बाजरी होगो तो बोली बोली का फर्क हो जाए। या नु कहे चमटा चिमटा बाकी बात है एक बाबा जी तेरा चिमटा आधा नीचे कर लिए गठड़ी की बाट देख रहे पिछड़ी की। बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता तेरा चिमटा कमाल करता है। तेरे चिमटे की महिमा गाजू सारी तेरे चिमटे की महिमा गाजू सारी जिस पर टिक गया काटी तुरंत बीमारी जिस पर टिक गया काटी तुरंत बीमारी। तेरे दर्शन ने है वो दर्शन ले आवे नर नारी तू झोली भरता तेरे दर्शन नारी तो झोली भरता है। किसी ने भी लालची हो सच्ची नीति अरदास लगाओ सच्चा दरबार है इसका पर हाथ नीचे नहीं करने हैं। इतना पसंद सा लगा गारंटी दूंगा गठड़ी लेके जाओ चितूड़ी की ठुआनी पड़ी हुई है पैसा का जिक्र हो फसने का मजाक करूं तो हाथ नहीं ठांदे। बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है। ओ मेरा गोरखनाथ महाराज हो माल कर बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है। बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है। यो तो हो जाएगा धोखा क्यों ये मेरा कल भी भाई यार है एक दो भाई बाहर तभी यार मैंने सोच संगे मैं पंकज जन का कनक हाजी दिन नाच लिए इस गंदा सारे अबे बाबा आ रहा साथ उड़ जाए यो दूर का है ना भाई तो सारे खड़े होना पड़ेगा फिर आ जाओ इस तरीके बैठी आड़े सारी यो तो चिमटा है एक एक गठड़ी था मिले ना पीछे की आ जाओ। ए बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है। ओ गोरखनाथ महाराज गोरखनाथ महाराज बोलो माल करता है। ओ चिमटा कमाल करता है बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है।
जरा सथान उस बागड़ देश में बनया है। अरे एक झांझ गांव में इतना सुथरा तेरा मंदिर है, तेरा शिवाता ईसा बैठा है, तो मुंह तो बोल लगा पटवारी सा एक एक बढ़ाई कर ला गया उस राजी महाराज की। झांझ गांव महका मका गोर बैठा या सड़ना के झांझ गांव महका मका गोर बैठा सड़ना के निर्भय हो जगत दर्शन तेरा पाके मत निर्भय हो जगत दर्शन तेरा पाके सरदा के है सरदा के तो फूल चढ़ा के जो जहान धरता है। बाबा जी के चिमटा अल्लाह अल्लाह है बस नो करे मेरा जोर लाग दिया खुल के आओ इनका जोर लाग रहा है पसीना आ रहा लग रहा नहीं तो तार भी आना चाहिए पसीना मारे क्यों आया तार भी आओ बराबर जोर लाओ मारी बाबा जी तेरा कमाल करता बाबा जी तेरा कमाल करता है मेरे घर के नाथ महाराज गोरखनाथ महाराज ये मानो महाल करता बाबा जी तेरा कमाल करता है बाबा जी तेरा कमाल करता है। बाबा जी ज्यादा नहीं मेरा तेरे बारे में बाकी जी स्त्रियां बड़े बड़े नहीं धोखते आए हैं स्त्रियां पूजा पाठ कर सकता हूँ आपकी पर एक बात का मेरा है जो सच्ची नीता है खाली नहीं रहा कि मतलब कि मैं लेकर है महिमा गा दो तेरी एक अभिलाषा ओ महिमा गा दो तेरी एक अभिलाषा तेरे से कोई कर तेरे से बुझाता नहीं निराशा तेरे चरणों का है चरणों का मन बना लेता सक्यों ख्याल करता है ओ बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता है। हरियाणे में हिसार जला एक गांव साथ रुड़ घास मेरा हरियाणे में हिसार जला एक गांव साथ रुड़ घास तेरा जहाँ जगह मन भी पूरा विश्वास तेरा तेरे जहाँ जगह मन पूरा विश्वास तेरा ओ रोकी बाबा है ओ रोकी बाबा दास तेरा तेरे छंदयो धरता भजन की अंतिम लाइन है
ये पीछे धरा इकट्ठे करने लाग रहे हूँ, ये भी थोड़ी बहुत कमी बेशी रह रही है। हर भजन की अंतिम लाइन है, कर लो दोनों हाथ ऊपर, हर एक की चीज करनी है। बाबा जी तेरा चिमटा कमाल करता, बाबा जी तेरा चिमटा कमाल